हेलो किसान भाइयों, मैं ये हाजिर है एक और नई वीडियो लेकर। पावरटेक ट्रैक्टर बहुत बुरी तरह फंस गया है। पावरटेक ट्रैक्टर को निकालने आया है 1996 मॉडल महिंद्रा ट्रैक्टर। देखते हैं निकाल पाएगा कि नहीं। लग रहा है ट्रैक्टर आगे से नहीं निकल पाएगा, इसलिए चल रहे पीछे से निकालने। देखते हैं पीछे से निकल पाता है कि नहीं। पूरी तरह कोशिश करने के बाद ट्रैक्टर आगे से नहीं निकला। आप देखते हैं पीछे से निकल पाएगा कि नहीं। ट्रैक्टर हाइड्रोलिक को पूरा उठा नहीं पा रहा है, इसलिए ट्रैक्टर फंस गया है। भाइयों, गांव में मारपीट का कारण यही होता है, मेर की छटाई। देखो चाचा जी मेर की छटाई कर रहे हैं। नहीं आ जाइए। हमें नहीं लग रहा था पावरटेक ट्रैक्टर को महिंद्रा ट्रैक्टर निकाल पाएगा। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय जवान जय किसान।